नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। क्या आप भी खांसी से परेशान हैं और आपकी खांसी काफ़ी दिनों से आ रही है और वो ठीक नहीं हो रही है, तो आज मैं आपके लिए एक ऐसे सिरप का नाम बताने जा रहा हूँ जिसे मात्र 2 दिन लेने से आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। यह है वो सिरप झंडू कप सिरप। इसे मात्र 2 दिन लेने से आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। बात करते हैं इसे लेना कैसे है। इसे 1 कप गर्म पानी में घोलकर पिएं सुबह और शाम। आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, जिससे कि आगे आने वाली और भी जुड़ी कहानी, हेल्थ से जुड़ी और भी कहानी आप तक पहुंच सके।